पहले दोस्त टाटा बाइक रिपेयरिंग में स्वागत है दोस्तों। क्या है कि ये हमारे पास जो आई है ग्लैमर F5 देख रहे हैं। अभी गाड़ी क्या है कि हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, बंद हो जाती है। गाड़ी को स्टार्ट करते देखो दोस्तों, ये देखो बड़ी मुश्किल से स्टार्ट होती है। स्टार्ट होने में बड़ी समस्या है। देखो दोस्तों, स्टार्ट में भी दिक्कत है। देखो दोस्तों, रेस छोड़ते ही गाड़ी बंद हो जाती है। अब इसको हम कैसे ठीक करें, अब पूरे वीडियो देखें। हम आपको एक एक करके दिखाएंगे कि कैसे सही होगी। दोस्तों क्या है कि ये हमारा F5 है, देख रहे हैं। ये F5 है, अब देख रहे हैं। ये वाली F5 है। ये वाली नट जो देख रहे हैं आप, ये वाली ये वाली नट दे रहे, इसको भी टाइट करने से हमारी रेस रुकी रह जाएगी। उससे गंदगी काफ़ी है, देखेंगे गंदगी काफ़ी है। इसको हम साफ करेंगे, है ना। देखो गंदगी काफ़ी है, इसको साफ करेंगे। और ये वाली जो हिस्से, ये वाली बोल्ट जो है ना, इसको टाइट करने से आप देख सकते हैं। ये वाली जो है ना, इसको टाइट करने से हमारे जो है कि रेस रुकी रहती है। इससे इसको हल्की टाइट कर देंगे तो रेस रुकी रहेगी। इसको अगर हल्की लूज कर देंगे तो बंद हो जाएगी तुरंत, जैसे कार्बोरेटर को होती थी ना, उसी तरीका के स्लाइड है। देखिए ग्लैमर F5 में, ये देखिए आप देख रहे हैं। कार्बोरेटर वाली सिस्टम है ग्लैमर जो है, कार्बोरेटर वाली, मगर उसमें इंजेक्टर सिस्टम होती है, ठीक है ना। आपकी ये इंजेक्टर है, ये इंजेक्टर इसमें रहेगी भैया। ये रहे इंजेक्टर, ठीक है। इसके अंदर ना गंदगी काफ़ी है, कभी खुली नहीं। जब से गाड़ी आई है तब से खुली नहीं है। इसको अभी क्लीन करेंगे। और बंद होने वाली समस्या तो मैं आपको वहीं से बता दिया कि वहीं से टाइट ऑन ऑफ करनी है, इससे सही हो जाएगी। फिर भी हम साफ करके दिखाते हैं और सेट करके दिखाते हैं। आप वीडियो पे बने रहें दोस्तों। दोस्तों क्या है कि क्लीनर मारने के बाद भी दाग नहीं खत्म होते हैं। हम ब्रश घुमा देंगे तो दाग से थोड़ा सा उभड़ जाके निकल जाती है। ये देखेंगे, ब्रश ब्रश करने से ना दाग जो है निकल जाती है, उभड़ जाती है। तो ये देखिए एकदम चमक गई है, देख सकते हैं। देखिए एकदम चमक गई है, ये देखिए चमक गई, बिल्कुल साफ हो जाती है इससे।
इसको हवा की मदद से साफ कर देंगे। दोस्तों क्या है, इसको भी हम क्लीनर से साफ कर लेंगे। दोस्तों आप साफ कर लिए हैं, अब देख सकते हैं बिल्कुल साफ तरीके से साफ कर लिए। ये हमारे इंजेक्टर वाला भी साफ हो गया बिल्कुल। अब इसको हम फिटिंग करके फिर स्टार्ट करके हम आपको दिखाएंगे। गाड़ी बंद हो रही थी, अब सही चल रही है। देखो रेस दिए हमने, नहीं बंद हो रही है। देखिए ये कार्बोरेटर इसकी गंदा थी और यहाँ से रेस घटाने बढ़ाने वाली होती है, तो यहाँ से मैंने घटा बढ़ा लिया था ये एलएनटी की मदद से। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।